फाइनली हमारे पास बॉक्स आ चुका है Vivo V29 5G का। तो इसे अनबॉक्स करते हैं। बॉक्स को ओपन करते ही स्लीकिंग केस देखने को मिलता है डॉक्यूमेंटेशन के साथ, और बॉक्स में हमें 80 वोट का एडेप्टर देखने को मिलता है टाइप सी की केबल के साथ। तो बात करें डिवाइस की मेन स्पेसिफिकेशंस की, तो डिवाइस स्नैपड्रैगन के पावरफुल प्रोसेसर 778 5G प्रोसेसर के साथ आ रही है, और डिस्प्ले आपको कर्व एमोलेड देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की सपोर्ट के साथ, जो कि स्मूथनेस भी इंसेंट देखने को मिलेगी। बाकी डिवाइस में कैमरास भी नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेगी, क्योंकि कॉम्बिनेशन 64 और 50 मेगापिक्सल का है, वो भी OIS और EIS की स्टेबलाइजेशन के साथ। और फास्ट चार्जिंग भी डिवाइस में 80 वोट की देखने को मिलेगी, जो कि डिसेंट